बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है व्हाई डू वी स्नीज। कभी सोचा है तब हम आंसू करते हैं? ठीक ऐसी छोटी सी ब्लास्ट वो बिना परमिशन के आ जाती है, ना वक्त देते हैं और ना जगह देखती है। आई नर्व सिक्योरिटी गार्ड की तरह काम करती है। अगर डस्ट, पॉलन, वायरस घुसने की कोशिश करे तो हमारी नोज ब्रेन को अलर्ट भेजती है। ब्रेन कहता है लॉन्च द मिसाइल, स्नीज मोड ऑन। पूरी बॉडी चेक ग्राम एक बॉडी बनकर बेचारी हवा को माइल्स पर हॉर के स्पीड से बाहर फेंक देते हैं। ये वजह डस्ट, पॉलन यानी फ्लावर ब्राइट लाइट। कुछ लोग लाइट को देख के स्नीज करते हैं। गुड और बैड? ऑनेस्टली, नोज का निंजा मूव, बॉडी से जर्म्स को निकालने का सुपर हीरो स्टाइल। टिश्यू यूज करो, नन्ना जर्म्स भी वर्ल्ड टूर में निकल जाते हैं। नेक्स्ट टाइम शीक आए, डोंट बी एम्बैरेस्ड। और रोकना नहीं, just probably say it was my body doing spring healing. अल्लाह हाफिज, आज की तो काफी है।